नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर सुनील जीवन ज्योति क्लिनिक अमृतसर पंजाब से। हमारे यहाँ जीवन ज्योति क्लिनिक में आयुर्वेदिक दवाइयों के कोर्स द्वारा एलर्जी, नज़ला जुकाम, खांसी, छींकें आना, दमा की समस्या का पक्का इलाज किया जाता है। हमारे आयुर्वेदिक चिकित्सा प्रणाली में एलर्जी की समस्या का सफल इलाज उपलब्ध है। हमारी आयुर्वेदिक दवाइयों के कोर्स द्वारा पुरानी से पुरानी एलर्जी की समस्या जैसे खांसी, दमा, नज़ला जुकाम भी बिल्कुल ठीक हो जाते हैं तथा दोबारा नहीं होते। हमारी आयुर्वेदिक दवा का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। मेरा पता जीवन ज्योति क्लिनिक 742 होसिंग बोर्ड कॉलोनी जीता एवेन्यू अमृतसर पंजाब। मोबाइल 8968904612। धन्यवाद।